हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आपको दिखा के लाते हैं हमारे यहाँ पे बहुत अच्छा एक हाउस कैंप बना हुआ है और हाँ, आपको एक डक पॉन्ड भी दिखाऊंगा। डक पॉन्ड भी है बहुत अच्छा, तो बने रहिए मेरे ब्लॉग में। आज हम आ गए हैं ये डिफरेंट तरीके के, ये आप देख रहे हो, ये है, गेस कीजिएगा ये क्या हो सकता है।